अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो का टॉपिक, आज की वीडियो में मैं आपको जाल रेट बताऊंगा। बजरी पट्टा 470 में ले रहे हैं, बजरी बड़ा 570 रुपये में आज के दिन ले रहे हैं। इसके साथ साथ फ़िशर पट्टे की बात करें 1250 में ले रहे हैं, फ़िशर बड़ा 1550 में, लोटिनो पट्टा 1500 में, लोटिनो बड़ा 2400 में, लब्बर्स पट्टा 1200, लब्बर्स बड़ा 2200, बिलू पट्टा 1500, बिलू बड़ा 2300, क्रीम कॉकटेल बड़ा 3600, क्रीम कॉकटेल पट्टा 2700, कॉकटेल पल्पाइड बड़ा 2600, कॉकटेल पल्पाइड पट्टा 2300, कॉकटेल गिरे बड़ा 2200, कॉकटेल गिरे पट्टा 1400, इनो कॉकटेल बड़ा 6500, इनो कॉकटेल पट्टा 5500, फिंचेस बड़े 560, कुमरी 500, जावा ब्लैक वाइट जावा 2500, चारकोल बड़ा 2800, चारकोल पाइट बड़ा 3200, क्रीम वी पाइट 4500, इनो वी पाइट 5000 और इनो वी पाइट 7500 रुपये में पर पेयर के रेट में बता रहा हूँ। आज के दिन जाल रेट, इस रेट में जाल वाले जो है ख़रीदारी कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब